हाँ, मैं वो लड़की हूँ जो अपनी दुनिया में जीती है, जो जिंदगी की तलखियों पे हंसती है, जो चांद तारों से बातें करती है, जो फूलों को अपना दोस्त रखती है, जिसका दिल सफ़ेद रंग का दीवाना है, जो पेड़ों और पौधों के साथ खेलती है, जो बच्चों के साथ बच्ची हो जाती है, जो बारिश की दीवानी है। हाँ, मैं वही लड़की हूँ।